क्या છે તમારો કીર્તન મંગલાચરણ પૌણાનો ક્યાં બધા છો બધા બસ લાઈવ ના ઓલામાં થોડા થોડા છે થોડો લેટ થઈ ગયો છે આજે ના ઓલામાં એ તો નથી તો 9 વાગ્યા નો ટાઈમ છે ને આપણે નહીં પણ અમારે શું છે કીર્તન ચાલુ કરવાના થોડા કે એમાં લાઈવ ના ઓલામાં થોડો લેટ થઈ ગયો ઓલવેઝ હા એ તો છે જ ને આપણે પાંચ મિનિટ માં થઈ જશે આ લોકો નું ચાલો પ્રભુજી ત્યાં સુધી બાકી બધા અવાજ આવે છે હરિ બોલ હરે કૃષ્ણ હા હરે કૃષ્ણ બધા અવાજ આવે છે પ્રભુજી હા હરે કૃષ્ણ પ્રભુ આવે છે અવાજ આવે છે પ્રભુ આવે છે પ્રભુજી ઓકે તો બધા પાંચ મિનિટ આવો પ્રભુજી આ લોકો સેટિંગ કરે ત્યાં આપણે કીર્તન કરીએ નમો વિષ્ણુપદાય કૃષ્ણ પ્રેષ્ઠાય ભૂતલે શ્રીમતી ભક્તિ વેદાંત સ્વામી ઇતિ નામિને નમસ્તે સરસ્વતી દેવે ગૌરવાણી પ્રચારિણે નિર્વિશેષો શૂન્યવાદી પાશ્ચાત દિશતારિણે જય શ્રી કૃષ્ણ ચેતન્ય પ્રભુ નિત્યાનંદ શ્રી અદ્વૈત ગદાધર શ્રીવાસાદિ ગૌર ભક્તવૃંદ હરે કૃષ્ણ હરે કૃષ્ણ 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 હરે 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 રામ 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 હરે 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 કૃષ્ણ હરે કૃષ્ણ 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 હરે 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 રામ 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 હરે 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 કૃષ્ણ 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 હરે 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 રામ હરે રામ હરે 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 કૃષ્ણ હરે કૃષ્ણ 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 હરે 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 રામ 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 હરે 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 કૃષ્ણ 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 હરે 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 રામ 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 હરે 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 કૃષ્ણ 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 હરે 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 રામ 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 હરે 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 કૃષ્ણ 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 હરે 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 રામ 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 હરે હરે યુગ ધર્મ હરિ નામ સંકીર્તન કી જગદગુરુ શીલ પ્રભુપાદ કી નિતાય ગૌર પ્રેમાનંદે હરિ હરિ બોલ.
हरे कृष्णा पार्थ प्रभु। हरे कृष्णा। तो आ मीटिंग में जे अपने लाइव जूम मीटिंग द्वारा बदा जे जोड़ायेला छे ते दरेक भक्तों सौ प्रथम तो स्वागत साथे हरे कृष्णा। अपने कार्यक्रम ने शुरू करता पहला अपने जे सेमिनार योजी रिया छे एनी विषे हूँ बे शब्द कहवा मांगीश। आपणे आ सेमिनार नु नाम आप्युं छे कर्म साधना। कर्म साधना सेमिनार एनो मतलब एवो छे के कर्म करता करता आपणे साधना कई रीतना करीशुं। आपणे रोजिंदा जीवननी अंदर सवारथी सांज दरेक व्यक्ति पोतपोताना कार्यमां व्यस्त होय छे। जेवी रीते के ऑफिसना कार्यमां कोई व्यस्त होय छे, कोई बिजनेसना कार्यमां व्यस्त होय छे, कोई घर काम में व्यस्त हो, कोई एज्युकेशन, कोई स्टूडेंट हो तो एज्युकेशन में व्यस्त हो। तो आ दरेक कार्य में व्यस्त रहेवा छता आपणे साधना कई रीतना करवी, भगवान नु भजन कई रीतना करव, भगवान नी भक्ति में कई रीतना लागेलु रहेवु, अने भगवान नु नाम ना प्रचार आपणे कई रीतना करवो ए जाणवा माटे આપણે આ સેમિનારમાં એકત્ર થયા છીએ। આપણે 3-4 વખત આપણે ઝૂમ મીટિંગ દ્વારા આ સેમિનારનું આયોજન કરશું। ત્યારબાદ દરેક ભક્તો ફેસ ટુ ફેસ જાણી શકે કે આ સાધનાનું 3-4 વાર સૌ પ્રથમ આપણે જયારે ઝૂમ મીટિંગનું સેમિનાર કરીશું એટલે આપણને દરેકને ખ્યાલ આવશે કે સાધના કેવી રીતના કરવી, કુંડલ કૃષ્ણ પ્રભુજી દ્વારા આપણને જાણવા મળશે। તો તમે ઈ સેમિનાર દરમિયાન કેટલું જાણ્યું, કેટલું શીખ્યા અને તમારા જીવનની અંદર કેટલી સાધના તમે કાર્ય કરતા કરતા કરી શકો છો તે જાણવા માટે આપણે એક પિકનિક જેવું આયોજન પણ કરીશું, જેમાં કોઈ એક સ્થળ ઉપર જઈશું પ્રભુજીના સંગાથે અને ત્યાં જઈને વિશેષ આપણે જાણીશું કે કર્મ સાધના કઈ રીતના કરી શકીએ। દરેક શ્રોતાઓને એક નમ્ર વિનંતી છે કે પોતાનો ઓડિયો બંધ રાખે, જ્યારે એમને બોલવાની જરૂર જણાય ત્યારે જ પોતાનો ઓડિયો શરૂ કરે। તે ઉપરાંત દરેક ભક્તોએ પોતાનો વિડિયો જે છે એ ઓન રાખવાનો છે, જેથી પ્રભુજી જાણી શકે અથવા જોઈ શકે કે કોણ કોણ ભક્ત કઈ રીતના શ્રવણ કરે છે। ઘણીવાર એવું પણ બની શકે છે કે વિડિયો ઓફ હોય છે, કથા ચાલુ હોય છે અને પ્રભુજીને નીંદ આવી જાય છે, સૂઈ જાય છે, એટલે એવું કંઈ પણ ન બને એટલે દરેક વ્યક્તિ ધ્યાન રાખે પોતાનો વિડીયો કમ્પલસરી શરૂ રાખવાનો છે અને ઓડિયો બંધ રાખવાનો છે। સેમિનાર જ્યારે પતશે ત્યારે 10 મિનિટ આપણે ક્વેશ્ચન આન્સરનો પણ ટાઈમ આપવામાં આવશે, એટલે સેમિનાર દરમિયાન જે કોઈ ભક્તને કોઈ પણ પ્રકારનો નાનો મોટો ક્વેશ્ચન ઉદ્ભવે તો એ એક નોટબુકમાં નોટ ડાઉન કરે અને જ્યારે ક્વેશ્ચન આન્સરનો ટાઈમ આવે ત્યારે દરેકે તે સમયમાં ક્વેશ્ચન આન્સર કરવાના રહેશે। હવે આપણે પ્રભુજીને વિનંતી કરીએ કે આ સેમિનારને સ્ટાર્ટ કરે અને આગળ વધારે। હરે કૃષ્ણ હરે કૃષ્ણ હરે કૃષ્ણ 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 હરે હરે, હરે રામ હરે રામ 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 હરે હરે। ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मह्यम् ददाति स्वपदन्तिकम्। वन्देहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथन्वितं तं सजीवं साधवैतं सावधूतम्
परिजन सहितम कृष्ण चैतन्य देवम श्री राधा कृष्ण पदां सहगण ललिता श्री विशाखम वितंश्च हे कृष्ण करुणा सिंधो दीन बंधो जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय वांछाकल्पतरुभ्यस्य कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्णा। तो आप सभी वैष्णव चरणों में सादर वंदन। और मैं हिंदी में ही कहूंगा क्योंकि आगे भी कुछ भक्तों को इससे जरूर लाभ होगा जो हिंदी भाषी है। और आप सभी वैष्णवों का दिव्य दर्शन और कीमती समय हमें प्राप्त हुआ है, तो हम प्रयास करेंगे कि श्रीमद् भगवद गीता और भागवत के दिव्य पवित्र शब्दों से इस समय को हम सार्थक करेंगे। किसी ने कहा है कि मैं कुछ बेहतर ढूंढ रहा हूं, घर में हूं और घर ढूंढ रहा। हम कुछ श्रेष्ठ वस्तु को पाना चाहते हैं और घर बैठे पाना चाहते हैं। तो मैं कुछ बेहतर ढूंढ रहा हूं, घर में हूं और घर ढूंढ रहा। इसका एक अर्थ यह है कि हम लोग अपने अपने घर में हैं और ये आत्मा भी एक शरीर रूपी पिंजरे में, घर में, हाड़ चर्म के घर में है। आपका शरीर किसी सीमेंट लकड़ी के घर में है और आपका आत्मा हाड़ चर्म के घर में है। गुजराती में गाते हैं ना, तारे रेवू भाड़ा ना मकान, ऐसे ही। लेकिन हम घर ढूंढ रहे, जो हमारा वास्तविक घर है श्री वृंदावन। आराध्य भगवान ब्रजेश तनय तद्धाम वृंदावन। और उस वृंदावन को पाने के लिए, उस वृंदावन से आए हुए वैष्णवों का हमें आश्रय लेना होगा, उनके चरणों का आश्रय लेकर, उनकी उंगली पकड़कर हम वृंदावन जा सकते हैं। सरल साधना है, ऐसे बहुत कठिन है। मैं आज के सत्संग की शुरुआत में आप सभी भक्तों को एक छोटा सा संदेश देते हुए आप भक्तों के आशीर्वाद कृपा से अपने जीवन में उतारना चाहता हूं कि हमारी भक्ति शोभा देती है सरलता से। हम भक्तों को सरल बनना चाहिए। जैसे शबरी बाई को राम जी कहते हैं, नवम सरल सब छल हीना। हे शबरी, नवधा भक्ति में अंतिम भक्ति यह है कि तुम सरल बन जाओ और सब छल हीना। छल, छल शब्द का चीटिंग होता है, कपट होता है, धोखा। लेकिन छल शब्द का एक पर्याय है दंभ न करना, मतलब भक्ति में हमें दिखावा नहीं करना चाहिए।
यत किंचित भक्ति साधना सेवा आप भक्तों से होती है तो इसको भी छुपाना चाहिए। हम कभी कभी कथाओं में कहते कि पहले भक्त लोग अपनी भक्ति साधना सेवा को छिपाते थे, आजकल भक्त लोग छपाते हैं। हम भक्ति को छिपाया जाता है तो ओके, हमें उस पर ज्यादा प्रवचन नहीं करना। हमको सरल बनना है और छलहीन बनना है। अगर आप में हम में सेवा साधना नहीं है सच्ची और दिखा रहे हैं तो हम अपने साथ छल कर रहे हैं और भगवान के साथ छल कर रहे हैं। और ऐसा छल जिसमें है, जिसकी साधना में छल है, वो सरस नहीं लगता। तो मैं दूसरा शब्द ऐड कर रहा हूं, हमें सरल बनना है, दूसरा हमें सरस बनना। सरस शब्द के दो अर्थ है, एक तो गुजराती भाव पकड़ेंगे तो सुंदर बनना, और दूसरा है सरस मतलब रस वाला, सरस, रस के साथ। रस का बाह्य अर्थ है उत्साह और आनंद से, और अंदर का अर्थ है अपना परम सौभाग्य मानते हुए, कृतार्थ मानते हुए, आदर के साथ, रिस्पेक्ट के साथ। तो इसको हम कह सकते कि ये साधना सरस है उसकी, मतलब अंदर से अपने हमसे साधना हो रही है, सेवा हो रही, तो हम अपने को सौभाग्यशाली मानते हैं कि थैंक यू कृष्ण ने हमसे ये करवाया। और जिसकी सेवा आप कर रहे हो भक्तों की या भगवान की, बड़े कृतज्ञता बड़े आदर के साथ करो। ये अंदर ऐसा मन में भाव होना चाहिए, और बाहर तो बता ही दिया। तो जो भी है, नवम सरल छब छल हीना, बस आधी चौपाई काफी है कि हमारा कर्म और हमारी साधना सरल हो, सरस हो, छल कपट से शून्य हो। और इसीलिए हम लोग शास्त्रों की गलियों में संतों की उंगली पकड़कर विचरण करें, तब हम समझ पाएंगे कि कर्म को कैसे साधना बना दिया जाए, या साधना को कैसे सहज कर्म बना दिया जाए। और साधना और कर्म को एक कर दिया जाए तो एक शब्द बनेगा, क्रिया। क्रिया, अब आप लोग संस्कृत पढ़े होंगे तो क्रिया, क्रियापद, ऐसे नाउन सिखाए जाते हैं। देखिए, कर्म में और क्रिया में क्या फर्क है, आप में से कोई भक्त बताएगा कर्म में और क्रिया में क्या फर्क है? जैसे आप खाते हो तो ये कर्म कर रहे हो कि आप, मैं खा रहा हूं, खाना खाना ये कर्म है ना? लेकिन खाना एक कर्म तो है, लेकिन आप खा रहे हो ये क्रिया है। तो किसी भक्त को थोड़ी सी समझ में आ रहा है क्रिया और कर्म में क्या फर्क है? कोई बताएगा? अपना माइक ऑन करके बता सकता है। मेरे शब्द, कर्म में एक कर्म मन एक्शन, आप कोई कार्य कर रहे हो और वो जो कार्य हो रहा है उसको क्रिया कहते हैं। देखो, आप लोग का, हम लोग का एक दिन क्रिया कर्म होने वाला है। क्रिया कर्म, आप लोग क्या समझते हैं क्रिया कर्म किसको यूज किया जाता है? जब किसी का अंतिम संस्कार करने जाते तो हम कहते कहाँ गए थे, बोले उसका क्रिया कर्म करने गए। तो क्रिया कर्म, क्रिया में हम इन्वॉल्व नहीं होते लेकिन कर्म में हम इन्वॉल्व होते हैं। यस, थोड़ा छू रहे हो आप प्रभु जी। और कुछ और थोड़ा क्लियर करिए। कर्म में आप इन्वॉल्व हो रहे हो, क्रिया कर रहे हो लेकिन आप उसमें इन्वॉल्व नहीं हो रहे हो। लेकिन इन्वॉल्व हुए बिना बाह्य रूप से क्रिया होगी नहीं, तो उसके अंदर और एक थोड़ा सा हमारा मन नहीं लगता ना इसमें। हाँ, आपका मन उसमें नहीं होना चाहिए, कर्तापन का अभिमान नहीं होना चाहिए। आप समझ रहे हो?
हम ये कार्य कर रहे हैं ये अभिमान नहीं होना तो कहा जाएगा कि इस प्रभु जी ने क्रिया की। और आप ये कर समझ रहे हो कि मैं कर रहा हूं, मैं ही करूंगा और किसी को करने नहीं दूंगा, तो ये आप कर्म कर रहे हो। तो बाह्य रूप से क्रिया और कर्म एक है। अभी देखिए आप थोड़ा सा पकड़े कि कर्तापन का अभिमान ना हो तो आप इसको क्रिया कह सकते हो। ओके, आप इसमें इन्वॉल्व हो लेकिन इन्वॉल्व नहीं हो मन से। तो इसका एक उदाहरण जैसे मैं आपको दूं, आपने सुना होगा वो पाणिक गांव की कथा कि दुर्वासा मुनि सारा प्रसाद साफ कर गए, फिर गोपियों से कहे यमुना जी इसको कह दो कि दुर्वासा एक कण भी न खाया हो तो हे यमुना रास्ता दे दो, और रास्ता दे दिया। तो गोपियां चर्चा कर रही थी कि हमारे सामने सारा थाला थाली साफ कर दिया ये साधु, और एक एक कण कैसे नहीं खाया, हमने देखा सब खाया। तो वहां पर क्या भाव है कि दुर्वासा मुनि खाए तो है लेकिन मैं खाया हूं ये उसमें भाव ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो दूब नाम के घास के अलावा कुछ खाते ही नहीं है, इसलिए उसका नाम दुर्वासा है। तो बाहर से तो लड्डू पूरी कचौड़ी सब साफ कर गए थे, हाँ तो भले कर गए थे लेकिन वो क्रिया खाना तो हुआ था लेकिन उसका कर्म नहीं था। क्यों? क्योंकि वो कर्तापन के अभिमान से मुक्त थे। इसको और एक शब्द में ऐड करें, कर्तापन के अभिमान से मुक्त होना होने को, तो कहा जाएगा कि जैसे आपने एक बताया कि मन मन से नहीं किया था, बाहर से तो कर रहे थे, और इस पर हम ज्यादा विवेचन देंगे तो आप भक्त लोग फंस जाएंगे, तो आपकी हमारी सारी साधना इसी के अंतर आ जाएगी कि हम मन से नहीं कर रहे थे तो फिर हम व्यर्थ चला। इसलिए इतना डीप में नहीं जाएंगे लेकिन कुछ बातें पकड़ने के लिए कि देखिए क्रिया और कर्म एक सा दिखता है, कर्तापन का अभाव होता है, तो इसका फल क्या होता है जानते हैं? इसका फल होता है, ध्यान से सुनिए, कर्म का बंधन है और क्रिया का बंधन नहीं है। क्योंकि कर्म में कर्ता मैं हूं ऐसा अभिमान आपको बांधता है, और क्रिया आप गुरु के शास्त्र के भगवान के आदेश से कर रहे हो, मैं नहीं कर रहा हूं वो करवा रहे हैं या उनका आदेश है, इसलिए वो क्रिया आपको बांधती। क्योंकि क्रिया में कर्ता नहीं होता, कर्म में कर्ता होता है। जैसे अर्जुन फॉर एग्जाम्पल, अर्जुन युद्ध किए कितने लोगों को मार दिए लेकिन उसका फल उसे नहीं मिला, हत्या का फल नहीं मिला। क्यों? क्योंकि अर्जुन कर्म किए नहीं, अर्जुन ऐसे तो कर्म किए युद्ध कर, लेकिन वो क्रिया कृष्ण की आज्ञा पर कर रहे थे। तो हम सभी भक्त, कर्म हो या साधना, एक बात ध्यान दीजिए, आप आपका व्यवहारिक कुछ कर्म कर रहे हो या शारीरिक कुछ कर्म कर रहे हो जिसको आप कर्म कहते हो, जो आपको बांधता है, फिर वो शुभ हो या अशुभ। कभी कभी कर्म का इतना बड़ा सिद्धांत है गीता का, कई लोग कहते शुभ कर्म करो शुभ कर्म, अरे भाई शुभ कर्म भी तो आत्मा को बांधता है। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को लोहे की जंजीर से बांध दिया जाए, किसी को चांदी की जंजीर से, किसी को सोने की जंजीर। अब वो जंजीर भले सोने की चांदी की लोहे की हो लेकिन बंधन तो बंधन है, हिल तो पाएगा नहीं व्यक्ति। तो भी कोई सत्व गुण से बंध रहा है, कोई तमो गुण से, कोई रजोगुण से, ये तीनों जंजीर है, और कोई ना कोई व्यक्ति कोई सत्व गुण में कर्म कर रहा है, कोई रजोगुण में, कोई तमो गुण में, इसलिए गुणों का बंधन तो है। हरी बोल, गुणों का बंधन तो चढ़ रहा है, समझिए आप। इसीलिए शुभ कर्म भोगने के लिए भी फिर एक भौतिक शरीर लेना पड़ेगा। इसीलिए हमें ऐसी साधना करनी है जो इन शुभ अशुभ कर्म से परे हो, अर्थात बंधन से मुक्त हो। इसीलिए योगी साधना करता है योग की, ध्यानी ज्ञानी
सब साधना करते हैं और किसी साध्य वस्तु को किसी सिद्धि को पाने के लिए जो कर्म जो एक्शन किया जाता है उसे साधना कहते हैं। संस्कृत में कहते हैं साध्यते इति साधना, जिससे साध्य को या सिद्धि को साधा जाए ऐसी क्रिया को साधना कहते हैं। तो एक्चुअली हमारा जीवन लक्ष्य है आत्मा का कर्म बंधन से मुक्त होकर अपने स्वरूप में स्थित होकर भगवान के सनातन धाम को प्राप्त करना, और वहां ले जाने वाली साधना है उसका एक दूसरा नाम है भक्ति। सीधा अर्थ, इतना चक्कर में ना पड़े, तो साधना भक्ति कहिए या खाली साधना कहिए या केवल भक्ति कहिए, बेसिक एक ही अर्थ होगा। तो अभी हम आपका थोड़ा सा क्या कहते हैं आइस ब्रेक कर रहे हैं, प्रवचन तो हमने प्रारंभ किया नहीं, लेकिन मैं जस्ट कर्म क्या है, क्रिया क्या है, साधना क्या है, और सब एक है और सब अलग है, और हमें कैसे करना है इस पर हम भगवद गीता भागवत से और लीलाओं के उदाहरण से और प्रैक्टिकल इतिहास में कुछ महापुरुष हुए हैं उनके जीवन से भी प्रेरणा प्राप्त करके अपना भक्ति पथ प्रकाशमान कर सकते हैं, जिस पर हम उत्साह आनंद से चल सके। और इसके लिए आप सभी वैष्णव कुछ ना कुछ साधना तो करते होंगे और कुछ ना कुछ कर्म भी करते होंगे, लेकिन हमारी गड़बड़ ये है कि हम साधना में कर्म करते हैं और कर्म में साधना करते हैं। वास्तव में ना हम कर्म कर रहे हैं, वास्तव में ना हम साधना कर रहे हैं। इसलिए हम सब भक्त एक दूसरे को बोधयंत परस्पर करते हुए विनम्रता से प्रयास कर रहे हैं कि हम सबकी भक्ति साधना बढ़े। और उसके लिए 2022 का जनवरी तो चल गया, फरवरी भी समाप्त होने को आया और हम लोगों ने लड्डू पेड़ा शादी ब्याह के चक्कर में पहले अपनी शादी की उसमें फंस गए, अब दूसरों की शादी में उसको फंसा के भी हम फंस रहे। इसलिए इस चक्कर से थोड़ा आप फ्री हो रहे हैं, तो पद्मलोचन प्रभु और मोर मुकुट प्रभु हम सब भक्तों ने विचार किया चलो कुछ जूम, अभी प्रत्यक्ष शारीरिक मिलन तो नहीं हो रहा है लेकिन वाणी प्रसाद वाणी से एक दूसरे के भक्तों के संग में अपने अपने स्थान में रहकर भी हम मिल सकते हैं और कुछ आध्यात्मिक चर्चा करके अपनी साधना भक्ति में प्रगति पा सकते हैं। और कुछ चेहरे ऐसे हैं वैष्णवों के जो साधना में हमसे बहुत आगे, अभी पार्थ प्रभु जी ने कहा कि प्रभु जी हमें बताएंगे साधना में कैसे प्रगति हो, तो अंदर से मुझे शर्म भी आ रही थी और हंसी भी आ रही थी कि मैं बताऊंगा साधना, जो साधन शून्य है, तामस देह कसु साधन नाही, जैसे विभीषण दैन्य में कहते हैं सुंदर कांड में हनुमान जी से कि मैं एक तो राक्षस कुल तमोगुणी देह है और लंका जैसा तमोगुणी स्थान में रह रहा हूं और ऊपर से आलसी हूं, तो साधना तो कुछ करता नहीं प्रभु जी। उनका तो दैन्य था लेकिन मेरे जीवन का ये परम सत्य है कि हम साधना में जीरो है, फिर भी साधना पर बोल रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप सब तो साधना करते हैं, आपको देख के हमको खुशी होता है और आप सबके आशीर्वाद से आज नहीं तो कल हम भी करेंगे, ये विश्वास ये इच्छा है हृदय से। इसलिए हमारी इस दुष्टता को साधना करने वाले भक्त क्षमा करेंगे, लेकिन उन भक्तों की भी हम सेवा ही कर रहे हैं कि उनकी साधना में और सरलता आए और सरसता आए, ताकि वो साधना का सार भगवान की कृपा प्रेम भक्ति की प्राप्ति करे। तो सेवा समझ के कर रहे हैं, आचरण के बिना उच्चारण शोभा नहीं देता, ऐसा प्रवचन आप लोगों ने बहुत सुना है और ऐसे सुनने में अच्छा है, लेकिन फिर भी अगर कोई उच्चारण कर रहा है तो वो सुन लेने में आपका तो लाभ है, ये पक्का है आपका लाभ है और आप आगे बढ़िए और हम तो पीछे चलने में ही खुश है। एक कहा ना, आमी तो कंगाल कृष्ण कृष्ण बोली धाई तब पाछे पाछे,
हम पीछे है तो कोई दुख नहीं है इतना, कोई सुख भी नहीं है, लेकिन आप सभी वैष्णव जहां भी हो जहां भी रहो प्रयास करो। मनुष्य जीवन में ये जो अनमोल वस्तु साधु गुरु भगवत कृपा से मिली है भक्ति, उसको संभाल के रखो और उसमें वर्धन भक्ति वर्धन हो, ऐसा प्रयास अकेले नहीं होगा। एकाकी अमार नाही पाए बल, भक्तिनोद ठाकुर कहते मुझे अकेले का बल नहीं है। हे वैष्णव आप सभी हमें कृपा करो, हमें साथ दो, हमें संग दो, तो ही हम कर पाएंगे। तो आज का कर्म साधना टॉपिक एक दिन में समाप्त नहीं होगा, ये चलेगा, कितना चलेगा हमें नहीं मालूम, और हम कोई ऐसा चिंतन विचार भी इस पर बहुत नहीं किए हैं, लेकिन अभी अभी हमने जस्ट 15-20 मिनट पहले एक लेक्चर समाप्त किया पारसार्थी में, फिर सोचा कि चलो भगवद गीता का एक श्लोक तो लूंगा कुछ तो, और उसी पर विचार विमर्श प्रभुपाद के शब्दों का आश्रय लेकर करेंगे। और वो हमारे कर्म हो या साधना हो, उसमें एक वस्तु की बहुत जरूरत है सफलता के लिए, और वो है एकाग्रता। आपका चित्त, आप सभी चेतना संपन्न समाज बैठे सुन रहे हो, जिसको कुछ आध्यात्मिक गुरु कृपा से चेतना मिली है, इसलिए आप लोग समझोगे मैं आशा रखता हूं, कि किसी भी कर्म में या किसी भी साधना में, यहां पर हम कर्म साधना का सिंपल अर्थ भी लेंगे, कर्म मतलब व्यवहारिक भौतिक सामाजिक पारिवारिक शारीरिक आपका कर्म कर्तव्य, और यहां हम साधना का अर्थ लेंगे भगवान की प्राप्ति के लिए गुरु शास्त्र निर्देश में किया हुआ कर्म, राइट। अब कर्म और साधना बाकी अंत और बहुत कुछ इसमें हम जाएंगे, लेकिन अभी सिंपल। तो चाहे आप भौतिक कर्म करो, जैसे बिजनेस कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, नौकरी कर रहे हो, कुछ बिजनेस डेवलप कर रहे हो, जो भी कर्म कर रहे हो, या फिर कभी आप मंदिर जाते हो तो माला कर रहे हो, आरती कर रहे हो, भागवत सुन रहे हो, कीर्तन कर रहे हो, कुछ साधना कर रहे हो, दोनों वस्तु में आपकी हमारी कमी क्या है, और उस एक कमी को पूरा करते अन्य सारी कमियां पूरी हो जाएगी, वो है चित्त की एकाग्रता। फिक्स माइंड फोकस हमें कहते हैं ना, हमें ये करना है। आजकल के सभी युवान यहाँ पर मेरे सामने जो है वो सभी प्राय टीनेजर तो नहीं, लेकिन टीनेजर से आगे कुछ कुछ है तो 15 से 35 के बीच वाले, 40 के अंदर वाले ज्यादा है, तो आप जवान ही माने जाओगे। तो क्या होता है कि हम लोग बहुत कुछ बनना चाहते हैं, थोड़ा थोड़ा बिजनेसमैन बनना चाहते हैं, थोड़ा विद्यार्थी बनना चाहते हैं, थोड़ा आशिक मजनू भी बनना चाहते हैं, थोड़ा एंजॉयमेंट भी चाहते हैं, सब मूवी वूवी देख ले, झुकूंगा नहीं या तो भी कर ले और मंदिर जाते थोड़ा माला भी कर ले, थोड़ा कीर्तन भी कर ले, थोड़ा प्रसाद भी खा ले, थोड़ा प्रवचन सुन ले और थोड़ा प्रवचन दे भी दे, ऐसा भी विचार आप भक्तों को आ रहा है तो अच्छा है। तो मतलब हमको सब कुछ बनना है, सब कुछ करना है, और परिणाम है कि हम कुछ नहीं कर पा रहे। जैसे मंदिर में भी मैं भक्तों को देखता हूँ, कई भक्त है उसको कीर्तन करना है, बहुत सुंदर कीर्तन सीखूंगा करूंगा, फिर प्रवचन की मैं प्रवचन अच्छा करूंगा, फिर मैं जब अच्छा करूंगा, वो सब कुछ उसको करना है, कुछ नहीं करेगा, क्योंकि कहीं उसकी चित्त वृत्ति एकाग्रता उसने वो टेक्निक नहीं सीखी, और फिर मन उठ जाता है, क्योंकि उनका मन तो उसके पास ही है, आलस तो मंद प्रकृति के तमोगुण रजोगुण तो उसके अंदर है, तो ये देखा जाता है ना, आप लोग अनुभव करते होंगे। इसीलिए अर्जुन को भगवान गीता के दूसरे अध्याय में एक श्लोक बोलते हैं 41। तो आज आप सभी भक्तों को इस 41 दूसरे अध्याय भगवद गीता वो श्लोक आप प्राय भक्त लोग जानते भी है, व्यवसायित्मिका बुद्धि
एकेरे कुरु नंदना, भगवान कहते हे कुरु नंदना, मतलब कुरु महाराज के वंश में प्रकट होकर ऐसा धर्म कर्म तुमने किया कि कुरु वंश की कीर्ति को, अर्थात कुरु वंश में आने वाले जितने भी राजा हो गए उन सबको तुमने आनंद दिया, इसलिए हे कुरु नंदना, हे अर्जुन, व्यवसायत्मिका बुद्धि एकेरे कुरु नंदना, तुम तुम्हारी बुद्धि को, तुम्हारी मति को किसी एक चीज पर, एक लक्ष्य पर फोकस करो कि मुझे ये करना है। अभी हम लोग को, हमारे सभी भक्त जो यहाँ सुन रहे हैं, उसकी मानसिक स्थिति क्या है? कुछ नहीं करना। कभी कभी हमको लगता है कुछ नहीं करना यार, छोड़ो माला भी नहीं, कुछ नहीं। कभी लगता है सब कुछ कर लेना, आज ही 64 माला कर दूं बस, कुछ भी नहीं करना, सब कुछ करना है, कुछ नहीं कर पाते हैं और सब थोड़ा थोड़ा करके सब बिगाड़ रहे हैं, ऐसा हमें लग रहा है। आप लोग को पता नहीं क्या है, इसलिए इस श्लोक पर थोड़ा ध्यान देंगे। भगवान कह रहे हैं व्यवसायत्मिका, व्यवसायत्मिका, व्यवसाय में तुम्हारा आत्मा, तुम्हारा मन बुद्धि आत्मा फिक्स हो जाए। अब हम सबका व्यवसाय क्या है? आप कहोगे कि भगवान ने गीता में कहा व्यवसायत्मिका बुद्धि, अपने धंधे में ध्यान दो बेटा। अब किसी का धंधा चोरी का हो सकता है तो गीता का श्लोक लेगा, बोले भगवान ने बोला चोरी में ध्यान दो। अब कोई हीरे का कर रहा है, बोले हीरा में ध्यान दो। कोई दुकान कर रहा है, बोले इस दुकान, भगवान ने बोला व्यवसाय में ध्यान दो, व्यवसाय में आत्मा लगा दो, आत्मा माने मन, आत्मा माने बुद्धि स्थिर करो। लेकिन आप सभी ध्यान दीजिए कि हम सब आत्मा है, तो हम सभी आत्मा का एक ही व्यवसाय है, परमात्मा की प्राप्ति। भगवान की प्राप्ति के अलावा जो भी वे आशाय हम करते हैं, वी आयास मतलब विशेष प्रयास, व्यवसाय का व्यवसाय शब्द पर ध्यान दीजिए, व्यवसाय मतलब क्या, विशेष आयास मतलब विशेष प्रयास, किसी वस्तु को प्राप्त करने के लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेहनत प्रयास किया जाता है, उसको वी आयास व्यवसाय कहते हैं, मतलब आपकी भाषा में धंधा। पैसे के लिए प्रयास, नाम के लिए प्रयास, ब्रांड के लिए कंपनियां प्रयास करती है बहुत सारा, लेकिन हम सबका तो एक ही विशेष प्रयास होता है, परमात्मा भगवान की प्राप्ति। इसलिए यहाँ व्यवसायत्मिका का अर्थ प्रभुपाद क्या करते, कृष्ण भावनामृत में स्थिर, प्रभुपाद करते कृष्ण भाव, क्योंकि वो तो आत्मा की बात करेंगे। सबका अलग अलग, सोने का बिजनेस होता है गोल्ड का, किसी का ज्वेलरी का, किसी का लोहे का, किसी का खेती का, लेकिन ये तो सब शारीरिक बिजनेस हो गया, वो क्षणिक है, लेकिन हम आत्मा है और आत्मा का एक ही व्यवसाय कृष्ण भावनामृत। उस कृष्ण भावन एकेरे है, कृष्ण भावनामृत में स्थिर हो जाऊं, उसी पर कुरु नंदन तुम तुम्हारा फोकस करो। अन्यथा क्या करोगे, बहु शाखा, जैसे एक पेड़ में बहुत सारी डालियां टहनियां होती है ना, शाखाएं होती है, ऐसे ही हमारे दिमाग, हमारे शरीर रूपी वृक्ष है और हमारे दिमाग में बहुत सारी डालियां, बहुत सारी शाखा है, ये कर लो ये कर लो। किसी की शादी में चला जाऊं, देखो एक मिनट वीडियो मेरा, फेल टू स्टार्ट वीडियो कैमरा भाई, यस ओके आ गया। तो जैसे आप लोग कहते ये भी कर लो वो भी कर लो, तो बहु शाखा ही अनंताश्च बुद्धयो व्यवसायिना, अव्यवसायिना जो कृष्ण भावनामृत में स्थिर नहीं है, उनकी बुद्धि अनेक शाखाओं में, अलग अलग विभागों में विभक्त हो जाती है, अंततः वो वैष्णव अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच सकता, ये देखा जा रहा है। तो इसके बहुत सारे उदाहरण है, पहला उदाहरण तो ये अर्जुन है, आप सबको कथा पता है, मैं बोलूंगा नहीं, वो पक्षी वाली कथा, द्रोणाचार्य ने वो पेड़ पर पक्षी लगाया था और दिखाया था कि क्या दिखता है, तो अर्जुन ने बोला कि केवल आंख दिखती है। उनमें से कुछ शिष्य ऐसे थे जिनको पेड़ ही दिख रहा था, मूल मुद्दो पक्षी तो देखा तो न, तो मने एम था ये आपड़े,
जो जो पक्षी देखना अलग बात है, पक्षी की आंख देखना अलग बात है, उसको पक्षी नहीं दिख रहा। अब बताओ क्या होगा, ऐसे ऐसे साधकों का क्या होगा? हम उसमें आते हैं कि हाँ पक्षी नहीं दिख रहा, भक्ति माला ही नहीं दिख रहा, और सब कुछ दिख रहा है। मंदिर में जाते ही इसने ये किया, इसने ये किया, उसने वो किया, वो सब दिख रहा है। हमने क्या करना चाहिए वो ही हमको नहीं दिख रहा, बस बाकी सब दिख रहा है। हाँ, तो भगवान फिर मुस्कुराते हैं, गिरधारी मुस्कुराते हैं हमारी लीला को देख के। इनको ये सब कुछ दिख रहा है, उसको क्या करना वो नहीं दिख रहा है, ये दशा है। लेकिन अर्जुन बोला केवल आंख दिख रही। मैं इस विचार, इस कथा पर मैं विचार करता हूं भक्तों, तो ये विचार होता है कि कितना अर्जुन एकाग्र होंगे, कितना सीरियस होंगे कि द्रोणाचार्य अपने प्राण से भी प्यारे बेटे को धनुर्धर नहीं बनाए, इसको बनाए। अब द्रोणाचार्य अश्वत्थामा को कितना प्रेम करते, इसका प्रमाण महाभारत के युद्ध में मिला कि अश्वत्थामा मर गया ये सुनते ही शस्त्र रख दिए इस आदमी। तो अपने बेटे में इनके प्राण, जैसे कहते ना पुरानी कथाओं में, वो जादूगरनी थी, उसने अपने प्राण को एक तोते में रख दिया था, वो तोते को मार दो ये जादूगर मर जाएगा। द्रोणाचार्य फिर ऐसे हो गए कि अश्वत्थामा मर गया, बस शून्य इतम जगत सर्वम, ये दशा है अश्वत्थामा। मतलब प्रेम तो करते हैं अपने बेटे से, तो फिर अपने बेटे को धनुर्धर न बनाकर सारा जीवन का श्रेय समय अर्जुन को दिया द्रोणाचार्य। इसी तरह आपके हमारे जीवन में भी बहुत सारे गुरु होंगे, शिक्षा गुरु, बहुत सारे वैष्णव साधु होंगे और दीक्षा गुरु भी होंगे। क्या हम अर्जुन है कि गुरु का ध्यान एकत्रित कर पाए अपने जीवन, कि वो हमारे हमको सीरियस ले? जब हम खुद ही सीरियस नहीं है तो गुरु हमें क्यों सीरियस देंगे? और अगर इस तरह आप भक्ति में, कर्म में, देखो कर्म भी सावधानी से करना है, बिजनेस भी करना है, कसरत योगा भी करना है और भक्ति भी करना है, किसी को नजरअंदाज नहीं करना। आप लोग, आप और हम कोई महान सुखदेव नारद अवतार नहीं हो गए, कर्म भी बढ़िया से निभाना है, लेकिन वो कर्म साधना हो जाए, बस वो कर्म भी भक्ति हो जाए। ये टेक्निक प्रभुपाद हमारा रूप गोस्वामी भक्ति रसामृत सिंधु में दिया है, हमको जानना है ये सारी बात। कृष्ण रो संसार करो छाड़ी अन्ना चार, कृष्ण माता कृष्ण पिता कृष्ण धन प्राण, एक लाइन में लिख दिया नरोत्तम दास ठाकुर, संसार कैसे करना। एनीवे उस प्रसंग में हम नहीं जा रहे, तो आप, मैं यहाँ पर जो मूल पॉइंट बता रहा हूं कि खींच लिया, अगर इस तरह आप भक्ति में सीरियस नहीं हुए तो एक दिन दवा खाने में तो सीरियस हो ही जाएंगे। जो आ रहा है प्रसाद प्रसाद समझ के खाए जा रहे हो, उसकी उसका प्रथम मूर्ति मैं हूं और कुछ भी एक्सरसाइज नहीं हो रहा है और भक्ति में साधना भी नहीं हो रहा है, तो एक दिन सीरियस होंगे, फिर हमारी लोग चर्चा करेंगे प्रभु जी बहुत सीरियस है, क्या दाखिल कर रहा, आईसीयू में है। आईसीयू मतलब अमराज ऊपर से देख रहे, आईसीयू मैं तुमको देख रहा हूं बेटा, तुम मेरे पास आने के लिए तैयार हो जा। इसीलिए सावधान, कर्म भी करना है, साधना भी करनी है, और अंततः हमारा कर्म ही साधना हो जाए। और हमारा साधना, जैसे हम भौतिक कर्म, जैसे किसी को मूवी देखने जाना हो या कहीं नाश्ता करने जाना हो, फेमस बढ़िया सा रेस्टोरेंट में, आप लोग कितना उत्साह से जाते, ऐसे ही भक्ति में भी वही उत्साह जो मूवी देखने में आता है या किसी अच्छे होटल में स्पेशल डिश खाने में आता है, उससे भी ज्यादा आनंद मस्ती सुख कीर्तन में कथा में भक्तों के संग आने लग जाएगा, तब आपका साधना कर्म हो जाएगा, वो शौक बन जाएगा। ऐसी स्थिति है भक्तों की और हमें लानी है, और इसके लिए हमें क्या बनना पड़ेगा, थोड़ा सीरियस होना पड़ेगा, थोड़ा एकाग्र होना पड़ेगा। अर्जुन एकदम, उसका वर्णन है महाभारत में कि रात में भी जग जग के आउट ऑफ टाइम, हम लोग तो क्लास में भी जितना लेसन दिया जितना माला फटाफट निपटाओ पटाओ, और अर्जुन रात में जाग जाग के आधी रात में 3-3 बजे तीर मार रहा है, क्योंकि वो सीरियस है सीखने में।
और ये बात आपको कर्म में भी काम में आएगी। अगर आप नया दुकान खोल रहे हो, कहीं नया धंधा सीख रहे हो, आप सुनिए इस बात को, अर्जुन बनिए। ये तो टाइम से बाद में हम लोग जाते हैं नौकरी में, धंधे में, और फिर टाइम से पहले आ जाते हैं, और बीच में भी वहां सिखाया जाता है, उसमें हम सीरियस नहीं होते हैं, इधर उधर की बातें करते रहते हैं, वहां भी व्हाट्सएप खोलते रहते हैं, यूट्यूब खोलते रहते हैं, फिर 2 महीने के टाइम में 4 महीना हो रहा है, एकाग्र ही नहीं। ऐसे लोगों का कभी उद्धार नहीं हो सकता। और वही स्वभाव मंदिर में हम लोग कर रहे हैं, क्लास में भी लास्ट में जाएंगे, मंगल आरती में भी लास्ट में जाएंगे, जप में भी जाएंगे ही नहीं पहले तो, और जाएंगे तो हम लोग तो राजा है इसलिए लास्ट में आएंगे और निकलेंगे भी पहले से। और जितना जितना टाइम हम आरती में, क्लास में, साधना में रहते हैं, माला में, उतने में भी फोन देखेंगे, बातें करेंगे, कौन किधर गया, कौन इधर गया, इसने ऐसा क्यों किया, ये कौन से कलर की साड़ी पहन के आई, ये धोती में कैसा पहना है, इनकी धोती में से ये दिखता है, सब कुछ भक्तों का लीला चलता रहता है एकदम। किसी ने कुर्ता किस कलर का पहना है, अरे भाई तुम ये देखने के लिए गए साधना करने, कितनी सुंदर साधना हो रही है, देखो अभी श्रवण भी कितना सुंदर हो रहा है, सोए सोए बढ़िया से मस्ती में तो हो रहा है साधना। अरे भैया अर्जुन न बनो, कम से कम भीम तो बनो। भीम को क्या है, वो पक्षी दिख रहा था, लेकिन साथ में गुरुजी भी दिख रहे थे, पेड़ भी दिख रहा था, लेकिन जो दुर्योधन था उसको पक्षी नहीं दिख रहा था। बोले गुरुजी किधर है पक्षी, किधर है, बोले महाभारत। अब ये दशा है हमारी। और ऐसे आप लोग में से कई भक्त होंगे, ये श्लोक व्यवसाय तो अभी सबको पता है, शू पता है भाई, जीरो है हम लोग। गीता का श्लोक याद कर लेना बड़ी बात नहीं है, श्लोक को बोल देना, व्याख्या करना बड़ी बात नहीं है, श्लोक को जीवन में उतारना ये बहुत बड़ी बात है। तो मैं आशा करता हूं कि आप में से कुछ भक्त धंधा कर रहे हैं, कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ भक्ति, जो भी करो ना, सीरियस होके, एकाग्र चित होकर करो, सफलता आपके सामने आएगी। कोई व्यक्ति धंधे में, भक्ति में सफल नहीं हुआ, इसका कारण क्या है, गिव मी आंसर, बताओ। कोई पढ़ाई कर रहा था, पढ़ाई में फेल हो गया, कोई बिजनेस कर रहा था फेल हो गया, कोई भक्ति कर रहा है वो नहीं कर पा रहा है, कारण क्या है, असफलता का कारण क्या है, आप भक्त लोग बताइए, कोई आंसर दीजिए। चलिए कौन कौन सुन रहा है, कोई हाथ खड़ा करे। आप जो भी कर्म कर रहे हो या जो भी साधना कर रहे हो उसमें सफलता नहीं मिली, उसका कारण क्या है, या तो जो भी असफल हुए हो आपके गांव में, आपके फ्रेंड्स, या आप भी कभी पढ़ाई में या कभी बिजनेस में या कभी भक्ति में असफल रहे होंगे, व्हाट इज द रीजन, कारण क्या है। अलादीनी देवी दासी यहां से कह रही आलस आलस तो आप में से कई लोग शादीशुदा होंगे तो ये भी कह सकते कि पत्नी कारण है धर्म तो चलो उनकी बात है तो हंसी की बात है, तो पत्नी भी कह सकते पत्नी कारण है कि वो हमें भक्ति करने नहीं देता, उसी समय कोई काम बता देता, ये सब फालतू बातें नहीं, मैं सीरियस पूछ रहा हूँ कि क्या कारण है। एक बार असफलता मिलने के बाद हम दोबारा प्रयास नहीं करते, वो बात वही छोड़ दे बस। ओके, वो तो प्रयास नहीं करते, लेकिन आप असफल हुए क्यों, वो तो फिर नेक्स्ट प्रोग्राम हो गया कि आप असफल हो गए, तो आप फिर से प्रयास करिए तो सफल हो सकते हैं, लेकिन वो तो पहली बार में हमारा कंसंट्रेशन नहीं था, एकाग्रता पहली बार में हमारी नहीं थी। अच्छा, एकाग्रता पॉइंट चल रहा है, एकाग्रता नहीं थी, तो ये हो सकता है, लेकिन मान लीजिए आपकी एकाग्रता थी, आपकी इच्छा भी थी, फिर भी आप असफल हो रहे हैं पढ़ाई में या धर धंधे में, इसके बहुत सारे कारण होते हैं, इसको इंपोर्टेंस नहीं दिया, ये हमारे लिए सही है इसलिए, इसको आप महत्व नहीं दिया होगा, ये भी एक कारण है। लेकिन मैं आपको प्रैक्टिकली देखो, अब मैं बताता हूं, आप लोग इस पर सोचना, सबके अलग अलग आंसर हो सकते हैं और सब आंसर सही हो सकते हैं, लेकिन हम सार्वभौम बात कर रहे हैं, मेन पॉइंट सबके जो प्रैक्टिकल बाहर वाला, कि चलो भाई भाग्य नहीं था, भगवान की इच्छा नहीं थी, ये सब
ये सब अभी फालतू ही समझ लीजिए इस बात को। प्रैक्टिकल बात यह है कि जितना समय देना चाहिए और जितनी शक्ति लगानी चाहिए उतना प्रयास नहीं किया होगा, ये प्रैक्टिकल उत्तर। बाकी बहुत कारण है, आलस था, महत्व नहीं दिया, एकाग्रता नहीं थी, ये बाह्य कारण है। और अंदर के कारण है, भाग्य नहीं था, भगवान की इच्छा नहीं थी, तो भगवान लक्ष्मी जी तार सेवा में रखे कि आने घरे जावे, वो सब है बातें। लेकिन तुमने पहले तो जैसे आपने कहा एकाग्रता नहीं थी या महत्व नहीं दिया, ये सब इसी के अंदर आ जाते हैं। अगर आप महत्व देते तो समय देते उनको, अगर आप इसमें एकाग्र होते तो फिर आप उसके लिए प्रयास करते पूरा, उसको पहले करते। तो कोई भी व्यक्ति असफल है इसका मूल कारण एक बात पर आता है कि जितना समय, जितनी शक्ति, जितना प्रयास उसे करना चाहिए ईमानदारी से उसने किया नहीं है। आप कहोगे नहीं प्रभु जी किया था, हो सकता है एक दो पर्सन ऐसे हो सकते हैं कि जिसने प्रयास किया होगा फिर भी भाग्य नहीं होगा, प्रारब्ध नहीं होगा, भगवान की इच्छा नहीं होगी, तो नहीं होता है। लेकिन 99% अगर आप प्रयास कर रहे हो, समय दे रहे हो, दिल से कर रहे हो, तो प्रकृति को और परमेश्वर को भी झुकना पड़ता है। आप लोगों ने इतिहास खोल के देखा पड़ा नहीं होगा, आप लोगों ने कठोपनिषद में एक कथा आती है नचिकेता की, आप लोगों ने सुनी है? हाथ उठाइए कितने लोगों ने सुनी है नचिकेता, नाम नहीं केवल कथा, व्हाट इज द मोरल ऑफ स्टोरी उस कथा नचिकेता, नाम सुना है कितने लोगों ने? नाम सुना है ओके। अल्लू अर्जुन का नाम सुना है? झुकता नहीं, ओके अच्छा है, वो भी सुना है, नया नया है तो। लेकिन नचिकेता अल्लू अर्जुन का बाप है, जो 5 साल की उम्र में यमराज के दरवाजे पर गया था, इतिहास बदल दिया इस लड़के ने। नचिकेता 4 या 5 साल का था और उसके पिता वाजश्रवा यज्ञ कर रहे थे, और उसके पिता ने यज्ञ के पूर्व एक संकल्प लिया था कि इस यज्ञ में जो भी ब्राह्मण आएगा, मतलब यज्ञ कराने वाला या यज्ञ देखने वाला या यज्ञ में हेल्प करने वाला, यज्ञ में 4 ब्राह्मण मुख्य होते हैं, होता, उद्गाता, ब्रह्मा, ये 4 अध्वर्यु, होता, उद्गाता, ब्रह्मा, ये 4 तो यज्ञ में चाहिए। अब होता क्या करता है? अध्वर्यु यज्ञ का मंत्र पढ़ता है, होता होता है वो घी का उसमें आहुति देता है, और जो ब्रह्मा होता है वो मंत्र को उच्चारण उच्च स्वर से करता है, और दूसरा होता है वो सारी सामग्री को लकड़ी समेदा इकट्ठा करता है। तो होता, अध्वर्यु, उद्गाता और ब्रह्मा, ये 4 व्यक्ति ब्राह्मण चाहिए यज्ञ कराने में। अब ये बातें करने जाएंगे तो आपके सब यज्ञ फेल हो जाएंगे कि आप लोगों को पता भी नहीं होगा कि ये सब क्रिया होती है यज्ञ में। और वो ब्राह्मण क्या व्रत लिया वाजश्रवा, जो भी आएगा उसको मैं गायों का दान देके संतुष्ट करूंगा, और गाय जब चली जाए तो पूरा घर परिवार सोना चांदी रुपया, यज्ञ समाप्त होते होते सब कुछ दान दे दूंगा। उसके पिता का निर्णय, उसकी पत्नी सुन रही है, अगर आजकल कोई ये निर्णय करे उसकी पत्नी करने देगी ये यज्ञ? उसका बेटा करने देगा? जो बाप संकल्प कर रहा है कि जो भी गाय है, जमीन है, पैसा है, पुत्र है, पत्नी, सब कुछ दान दे दूंगा यज्ञ पूरा होने से पहले, अंतिम आहुति में सब फिनिश। ये इतिहास इनके बनते हैं भैया, कंजूसों के कभी इतिहास नहीं बने, आलसियों के कभी इतिहास नहीं बने, अंजे वहां है खंजोड़े नामा, ये नो तो कायत नो बने। कुछ भगत को मैं देखता हूँ, कुछ भी बात होती है वहां खंजोड़े कमा तो खंजोड़ता हूँ। ऐसे भक्तों का, भक्त को नहीं बोलेंगे ऐसे व्यक्ति का दर्शन करके अमंगल होता है, और कुछ लोग तो दोनों हाथ से ऐसा करते, आप लोग की आप देखे होंगे ऐसे लोगों से। बहुत ध्यान, एकाग्रता, नचिकेता, ये सब बातें सुनते थोड़ा थोड़ा उत्साह आ जाए आप लोगों, कम से कम लक्ष्य बनाओ जीवन का। अगर धंधा करते हो ना तो धंधे में भी लक्ष्य बनाओ कि इतना कमाना है इतने टाइम में, टाइम लिमिट सेट करो और उसके लिए आइडिया लगाओ, उसके लिए संग करो, एनर्जी लगाओ। अगर इस तरह के एनर्जी आप में है ना तो भी कोई वैष्णव हाथ पकड़ लेगा कि निश्चित भक्ति में भी यही करेगा। लेकिन जो बिजनेस में, पढ़ाई में भी जीरो है, वो भक्ति में भी लोग समझ लेते ऐसा ही करे, क्योंकि स्वभाव तो वही है, काम तो वही करेगा।
मैं कभी कभी कहता हूं ना कि जैसे हम लोग व्यवहार करना हमारा स्वभाव है, तो भक्ति में भी हम व्यवहार ही करते हैं। मैं इसके घर खाना खाया तो वो भी मुझे खिलाना चाहिए, मैं उसके घर गया था तो वो भी आना चाहिए, भक्ति में आके भी व्यवहार। और फिर नहीं होता है तो जो दुनिया वालों को ऐसे भक्तों के साथ भी अपराध, हम लोग करते हैं क्योंकि स्वभाव काम करता है ना। हम लोग लिख के रखते हैं, देख के देखते रहते हैं और फिर बोलते रहते हैं, ये सब व्यवहार गिरी भक्ति में नहीं करना चाहिए, लेकिन हम लोग करते हैं, इसलिए तो अपराध में फंसते हैं, क्योंकि हम सुने नहीं है साधना, साधना का सार क्या है। पहले ही सुन लेते तो बच जाते। वो एक डायलॉग है ना, मुझसे उलझने से पहले मेरे विषय में जान लेते तो अच्छा होता। ऐसे ही वो डेनी का डायलॉग याद आ गया, जय हो गए। ऐसे ही वो ऐसे ही है कि इसमें साधना करने से पहले, सेवा करने से पहले, सेवा साधना कैसे शुद्ध की जाए ये जान लेते तो अच्छा होता, लेकिन हम अपराध में फंस जा रहे, तो जानना चाहिए। और ऐसी बातों को जो बताता है ना, ऐसे वैष्णव के सदा ऋणी रहना चाहिए, लेकिन उनके साथ भी तो हम व्यवहार करते, उनके भी तो अपराध करते, उनके भी तो दोष देखते रहते, हमारी प्रगति कौन करा सकता है भाई। संप्रदाय के मुख्य आचार्य ब्रह्मा जी आ जाए तो भी थक जाए ऐसी दशा। ऐसी बात को सुन के वो बेटा खुश हो गया नचिकेता, क्या बाप मिला है, बोले सब दान दे देगा। अच्छा है, तब तक क्या हुआ, उसके बाप राजश्रेवा ने दान दिया, ब्राह्मण देवता ये 20,000 गाय आप ले जाओ, 10,000 गाय आप ले जाओ। वो नचिकेता बैठा बैठा देख रहा है हवन कुंड के पास, कठोपनिषद की ये कथा है। अब कथा में उलझ जाऊंगा तो बहुत समय हो जाएगा, एनीवे लेकिन मजा आता है हमको भी, बात निकल गई तो वो गाय को देखा, 10,000 गाय को, उसमें से कुछ 200-500 गाय बूढ़ी हो चुकी थी, अब गायों की भी आयु होती है ना 30 साल की। तो उसने कहा पिताजी, पिता ने कहा क्या बेटा, बोले ये जो गाय आप दे रहे हो उसमें कुछ गाय दान देने योग्य नहीं है। क्यों, बोले ये गाय ले जाकर वो किसान, वो ब्राह्मण फंस जाएगा बेचारा, क्योंकि गाय दूध देगी नहीं, गाय बीमार है, गाय बूढ़ी हो चुकी है, तो वो बेचारा खर्चा चलाने में वो परेशान हो जाएगा। तो पिताजी एक काम करते हैं कि अच्छी अच्छी गायों को दान में देते हैं, और जो बूढ़ी गाय है उसको हम संभाल के, क्योंकि उन लोगों को कभी कभी दान ऐसा होता है कि समस्या बन जाता है दानी लेने वालों के लिए। अब देखो उसका बुद्धि कहाँ, इसका माइंड कहाँ पहुंचता है नचिकेता का, कि ये बीमार और बूढ़ी गाय हम दान में नहीं देंगे पिताजी। क्यों, क्योंकि इसमें तो वो बेचारा लेने वाला फंस जाएगा, इसलिए इस गाय को हम रखे। आपके हमारे बेटे होते ना तो यही कहते, पिताजी यही सब दे दो, असली अच्छी अच्छी गाय इधर रखो, दूध अपना गौशाला चलना चाहिए। लेकिन नचिकेता, नचिकेता उसका बाप भी राजश्रवा ऋषि भी आश्चर्य में, क्या बेटा, बोले चुप रहे, हमने कहा था कि मैं सब कुछ दान दे दूंगा, अच्छा बुरा जो भी है मेरे पास। अरे पिताजी तो फिर क्या, आप हमको भी दान दे देंगे, बोला ना सब कुछ दान में दे दूंगा, लेकिन पिताजी ये गाय को आप इधर क्यों दे रहे हो, इसको वो तो बच्चा है, जिज्ञासा करता रहता है, वो मानव धर्म है, यथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। आपने वेदांत सूत्र पढ़ा हो, कम से कम आज के कर्म साधना के सेमिनार में जो भी भक्त बैठे है उनको पता होना चाहिए कि चार वेद है, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्वेद और यजुर्वेद। अभय प्रभु जी बोले यजुर्वेद, तो चार वेद है और इन चारों वेदों के सार रूप में सूत्र लिखे व्यास जी ने, जिसको वेदांत, अंत मतलब एंड नहीं, अंत मतलब कंक्लूजन, सार, चारों वेदों का सार इन शॉर्ट कम शब्दों में सूत्र लिखे, और उसको वेदांत सूत्र कहते हैं, जो सबका प्रथम ग्रंथ माना जाता है व्यास जी का मुख्य। और उस वेदांत सूत्र का प्रथम सूत्र है जन्माद्यस्ययतः, और दूसरा सूत्र है अथातो ब्रह्म जिज्ञासा। अथ मतलब अब तुमको मानव जीवन मिला है तो तुम जिज्ञासा करो, क्वेश्चन करो। अब ये नचिकेता अपने पिता से जिज्ञासा कर रहा, और हमको भी बहुत पसंद पड़ता है। देखिए कभी कभी हम स्कूल की मीटिंग में पेरेंट्स जाते हैं तो वहां की टीचर क्या बोलती है, आपका जो ये बेटा है एकदम शांत गाय जैसा सीधा साधा बैठा रहता, बहुत अच्छा है। उस बाप को शर्म आनी चाहिए, अपने बेटे को स्कूल में नहीं, पहले तो हॉस्पिटल में ले जाना चाहिए कि इसका दिमागी हालत ठीक है कि नहीं, क्योंकि बच्चा खेलना चाहिए, बच्चा उठपटान पूछना चाहिए, बच्चा नाचना कूदना चाहिए,
अगर वो शांत बैठा रहा है समझ लो उसको गुरुकुल की जरूरत नहीं है, गुरु की, उसको हॉस्पिटल की जरूरत है। आज के जमाने का प्रवचन चल रहा है प्रभु जी बेटा, क्योंकि वो अगर उसमें वो लड़कपन, वो बचपना, वो खिलखिलाहट, वो नाच गान, वो मस्ती नहीं है तो कुछ गड़बड़ है प्रभु जी, होनी चाहिए। और नहीं है तो माता पिता को वो डालनी चाहिए। और अगर ऐसा बच्चा प्रश्न करे तो पिता को खुश होना चाहिए। हम लोग कहे तू चुप रहे, कारण के चुप इतना मैटर कहे कि बापा ने खबर नहीं हूं कान से, तो चुप रहे नहीं बोलना पड़ेगा, आंसर है नहीं उसके पास, और आंसर है तो भी उठपटान है। इसीलिए देखो एकदम क्या कहते हैं, नालायक या मस्तीखोर जिद्दी बच्चा नहीं चाहिए, लेकिन मस्ती वाला, बुद्धि वाला, प्रश्न करे, नाचे कूदे, खेले गाए, ऐसा बच्चा होना चाहिए। एकदम सीधा साधा हमें हनुमान जी को याद करो, जय जय हनुमान, ज्ञान गुण सागर, जय कपीश देव लोक उजागर, क्या शान है। इसमें हमें बहुत कुछ याद आता है। आप लोग सब पढ़े लिखे हो, हमसे तो थोड़ा ज्यादा ही पढ़ रहे हो, तो आपने सुना होगा पाश्चात्य जगत का, मतलब पश्चिम अमेरिका साइड का, जर्मन, फ्रांस, ये सब जो है पाश्चात्य देश, उनका हिस्ट्री क्या है कि हम लोग के पूर्वज कौन थे, आदम, आदम और ईव, आदम ईव, और वो लोग, आपने स्टोरी सुना है पाश्चात्य जगत का। हम लोग गोल्फ में एक बार, तो वहां पर भी एक सुना रहा था, वो पुलिस सुना रहा था, बोले हमारे पूर्वज आदम हुई हुआ से आए हैं, और वो दोनों क्या कर रहे थे, बागे बैष्ट, मतलब वो दोनों क्योंकि आदिवासी थे ना पहले, कोई संस्कार कल्चर था नहीं। देखो आप लोग ध्यान से सुनना, नचिकेता में थे आप लोग, पहले तो अर्जुन की कथा में थे विवेक बुद्धि में, अब उसमें नचिकेता में आए, कथा के अंदर कथा के अंदर कथा, कहीं उलझ नहीं जाना भाई और यही तो इंटरेस्टिंग पॉइंट है, एक एक बात बड़ी करोड़ों की है, क्योंकि ये उपनिषद से है, हिस्ट्री है हमारी। तो अब देखो जिज्ञासा है नचिकेता में, जो हमने कहा होनी चाहिए बच्चों में, उसके अंतर्गत मैं बता रहा हूँ, हनुमान जी को याद किया इसलिए कथा कनेक्ट किया, कि वो आदम और ईव क्या थे, कि वो जंगलों में घूम रहे थे पशु जैसे आदिवासी, और उन्होंने एक गार्डन में गए, एक सेव एप्पल गिरा तो उन्होंने खा लिया, तो वहां के फरिश्ते आ गए और उसको बागे बहिष्ट कर दिया, बाग से निकाल दिया। क्यों? क्योंकि उन्होंने फॉरबिडन फूड खा लिया, जो उसका अधिकार नहीं था, बिना पूछे नहीं खाना चाहिए वो फल खा लिया। तो उस आदम और ईव को क्या किया, वो खुदा ने, वो फरिश्तों ने बागे बहिष्ट, मतलब कुरान की भाषा में उस स्वर्ग के जन्नत के बाग से बाहर निकाल दिया। ये स्टोरी है, कितने लोगों ने सुनी है, रेज योर हैंड, जिसने सुनी हाथ खड़ा करे, कितने लोग के हाथ खड़े हो रहे, सुना है ऐसा कुछ आपने, मैं बड़ी स्टोरी नहीं बताऊंगा, ऐसा है बिगिनिंग आदम ईव का। नहीं सुना है तो सुन लीजिए, कुछ सुनना जरूरी होता है, कि हमारे विषय में, हमारे पूर्वज के विषय में पाश्चात्य लोग क्या कहते हैं और हमारे भारतीय वेद क्या कहते। अब देखो वहां एक फल खा लिया तो फरिश्तों ने बागे बहिष्ट कर दिया, और हमारा भारत का इतिहास क्या कहता है, सूर्य को फल समझ के खा गया बच्चा हनुमान। युग सहस्त्र योजन पर भानु, लील्योता ही मधुर फल जानु। बच्चा ऐसा होना चाहिए कि उड़ते सूर्य की ओर उसने उड़ान भरी, और हमारे बच्चे लल्लू पंजू होगा पहले से ही क्वेश्चन करे, नहीं था, नहीं होगा, ऐसे मरे हुए कुछ नहीं कर सकते, भारत का इतिहास नहीं बना सकते। इसलिए कर्म साधना सुनने वालों, जुवान लोग, आपकी थोड़ी जुवानी, जुवानी के जस के रस के भी तो होने चाहिए ना। आज ही मैं एक जगह कहीं पढ़ रहा था, मैंने लिखा है इसमें, अगर मेरे सामने आ जाए तो मैं आपको, आपके सामने रखूं उस बात को, वो बातें तो रखनी नहीं चाहिए लेकिन रखना है। क्या? हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। वो दरिया ही नहीं, देखो एक लिखा है, वो दरिया ही नहीं जिसमें रवानी नहीं, वो जोशी नहीं लल्ला तो किस काम की तेरी जवानी नहीं वो दरिया, मतलब वो जिस समुद्र में मोजे ना हो, वेव्स ना हो, तो समुद्र माना जाएगा, वो छोटी तलैया तालाब है भैया तेरा। तो जिस, वो दरिया ही नहीं
जिसमें नहीं रवानी, अरे जोश ही नहीं तेरे में तो किस काम की तेरी जवानी। एक पत्थर चोट खाया तो कंकड़ कंकड़ हो गया, और एक पत्थर चोट खाया तो शंकर शंकर हो गया। अभी आपको क्या खाना बताओ, क्या बोलना चाहिए? तो मैं समझ रहा हूं कि मैं युवानों के सामने बोल रहा हूं, जो युवान है लेकिन लगते हैं बूढ़े, क्योंकि उनका खान पान, आचार विचार, टेंशन, क्या करे, जीवन हमने बिगाड़ दिया। लेकिन ये सब कथा ऊर्जा देगी। हनुमान जी महाराज इतने मस्ती, इतना आनंद कि ऋषियों की जटाओं के ऊपर फल लगा लेते, किसी की दाढ़ी के, इन ऋषियों ने परेशान होकर कह दिया कि तू भूल जाए तेरी सब शक्ति। कथा सुने होंगे सब हनुमान जी के विषय। ऐसा बच्चा, ये अंजनी का बेटा राम लक्ष्मण को भी कंधे पे उठा के उड़ता है, इनका इतिहास बनता है प्रभु जी। अब हम लोग का शरीर 2-3 ग्रेप्स खा लिए, बोले सर्दी हो गई, थोड़ी सी हवा लग गई तो बोले जुकाम हो गया, निकलो तुम लोग। इसलिए केवल ये कर्म साधना नहीं, हमें सब जगह बात को इन्वॉल्व कर रहा हूं। नचिकेता जिज्ञासा किया, बच्चों को जिज्ञासा करनी चाहिए, क्यों, कैसे, क्यों, और करने वाला कुछ करेगा। जो पूछता नहीं, जो बोलता नहीं, वो करता भी नहीं, वो जब भी करता अपने मन का करेगा, ये हमने देखा है। और नचिकेता को उसका बाप बाजश्रवा इतना गुस्से में आ गए, उन्होंने कहा बाप से जबान लड़ा था, बीच बीच में डिस्टर्ब करता है, तुझे किसको, मुझे किसको देंगे पिताजी दान में, बोले तुझे यमराज को दूंगा जा। वो ऐसे ही गुस्से में बोल दिए नचिकेता, 5 साल का लड़का, यमराज को दे देंगे मेरे को, तो समझ लीजिए आप, बोल दिया मतलब हो गया, अब यमराज से खुद मिल लूंगा। और वो लड़का भारत वर्ष का इतिहास, कठो उपनिषद व्यास लिखते हैं कि नचिकेता 5 वर्ष की आयु में उसके पिता बोल दिया कि जा तुझे यमराज को दे दिया। उस ब्राह्मण के वाक्यों में भी वो शक्ति थी, नचिकेता उसी आयु में 5 साल की आयु में यमराज के द्वार पहुंच गया, और यमराज के द्वार पे जाके बेल बजाता है वो लड़का, यम के दूतों ने खोला, कौन है जिसको लेने के सामने से आदमी आया, हिस्ट्री बन गया इतिहास में, यम के दरवाजे बिना बुलाए, बिना यमदूत लिए कोई नहीं गया, एक बच्चा गया, और जाकर देखा यमराज उस समय सैटरडे संडे था, छुट्टी में थे, कहीं गए थे अपने परिवार के साथ, तो यमदूतों को बोलते आपके स्वामी यमराज कहाँ है, बोले तू कौन है बेटा, कौन लाया तेरे को, बोले मेरे बाप ने भेजा है मुझे, यमराज को दान दिया है मुझको, एक ब्राह्मण के वाक्य ने पहुंचाया है। देखिए ब्राह्मणों के मंत्रों की शक्ति भारत की। और वो नचिकेता 3 दिन वहां बैठा दरवाजे पे, 4th दिन यमराज आए यमपुरी में, संयमनीपुरी में, यमराज ने देखा तेजस्वी बच्चा, ब्राह्मण का चोटी लगाया हुआ, शेविंग किया हुआ, धोती पहना हुआ, जनोई डाला चमकता हुआ, बोले कौन है बेटा तू, नचिकेता मेरा नाम। अब यमराज से बात करता है वही जोशीली आवाज में, हमारी तरह नहीं लल्लू पंजू की तरह ऐसे मरे मरे बोलते हैं कि सामने वाला मुकर जाए। आत्मविश्वास होना चाहिए, हमें किसी का बुरा करना नहीं है तो डरना किससे है बताओ। तो सीखना ये सब कला, हमारे हनुमान जी की कथा या नचिकेता की कथा, जो भी मैं आपके सामने रख रहा हूं, एक तो मैं भारतवर्ष का उपनिषद इतिहास बोल रहा हूं, लेकिन साथ साथ में ये प्रेरणा दे रहा हूं आज के आपके कर्म साधना में, जोश होना चाहिए, उत्साह होना चाहिए, आनंद होना चाहिए, विश्वास होना चाहिए, और संकल्प भी होना चाहिए कि मैं करूंगा, करके रहूंगा, तब फिर भाग्य को भी, भगवान को भी झुकना पड़ता है कि नहीं इसको देना पड़ेगा। तो पहले से हम पता नहीं होगा कि नहीं, भाग्य में होगा कि नहीं, सो जा बेटा तू, जा निकल, ऐसे लोगों से काम नहीं बने। ओके, तो आप सुन रहे हो खड़े खड़े प्रभु जी, बैठे बैठे प्रभु जी, सोए सोए प्रभु जी, कुछ फेस दिखा रहे हैं और कुछ फेसबुक वाले फेस है। आप सभी भक्तों को मैं आशा रखता हूं कि ये प्रवचन कुछ तो प्रेरणा देगा। आइए फिर से वापस जाते, नचिकेता फिर यमराज से प्रश्न करता है, और वो 3 प्रश्न करता है, और 3 प्रश्नों का बढ़िया मृत्यु को जीतने की विद्या यमराज से लेकर आता है। और कभी पढ़ना कठोपनिषद नचिकेता की कथा। मेरा यहाँ कहने का इतना ही टॉपिक था कि वो बच्चा प्रश्न करता, जिज्ञासा करता, तो आप में हम में भी जिज्ञासा होनी चाहिए, कुछ प्राप्त करने की इच्छा भी होनी चाहिए, उसी दिशा में प्रयास भी होना चाहिए, तब ये काम बनेगा। अर्जुन इसमें नंबर 1,
उसको धनुर्धर विश्व का सबसे बड़ा बनना था, ये उसका खुद का संकल्प था। उसका बड़ा भाई युधिष्ठिर नहीं बोला, उसकी माता कुंती नहीं बोली कि बेटा तू धनुर्धर बन जे हो, तू डॉक्टर बनना, तू पीए बनना, तू सीए, कोई माता पिता बोलेगा वो क्या बनेगा। उसका खुद का संकल्प होना चाहिए कि मुझे डायमंड मर्चेंट बनना है, मुझे बिजनेसमैन बनना है, मुझे ये बनना है, मुझे वैष्णव बनना है, जो भी आपकी कर्म या साधना हो, आपका खुद का संकल्प होना चाहिए। संकल्प एक मुख्य होना चाहिए, दूसरे संकल्प ऐसे होने चाहिए जो उस संकल्प को हेल्पफुल बने। अब आपका एक संकल्प दिल्ली जाने का है, दूसरा संकल्प बंबई, दोनों उल्टी दिशा में। जब आप दिल्ली जाने का संकल्प किए हो तो उस समय जयपुर जाने का संकल्प करना चाहिए, क्योंकि दिल्ली जयपुर साइड में पड़ता है, आगरा बीच में पड़ता है। तो ताजमहल भी देख लिया, गोविंद देव का दर्शन हो गया, दिल्ली में अक्षरधाम देख लिया, इस्कॉन होके नहा के आगे चलो। लेकिन दिल्ली जाने के साथ बंबई का प्लान करोगे तो दोनों उल्टा। तो जब हमारा मूल संकल्प कृष्ण भक्ति का है तो इसके इंक्लूडिंग जो भी बिजनेस होंगे उसको हम इन्वॉल्व करेंगे। ऐसा भक्त सहज शौक से आगे निकलता है, तो ये एक अलग सब्जेक्ट हो जाता है, लेकिन मैं जस्ट दिशा दे रहा हूं। तो अर्जुन का खुद का संकल्प था, संकल्प के साथ उसका प्रयास था, उसका अभ्यास था, उसकी एकाग्रता थी, इसके कारण गुरु जी भी हेल्पफुल बने। तो आप भी आपके धर्म में या आपके कर्म में अगर इस तरह होंगे तो सब लोग आपको आशीर्वाद देंगे, आपको आइडियाज देंगे, आपको हेल्पफुल बनेंगे, और फिर आप सफलता को पा जाओगे। अब पार्थ प्रभु जी ने जो बोला था या किसने कहा था मुझे पता नहीं, कि अगर एक बार असफल होते हो तो फिर आप प्रयास छोड़ देते हो, ये दूसरा पॉइंट आता है। प्रयास नहीं छोड़ना चाहिए, प्रयास करते रहना चाहिए, लेकिन दो बार तीन बार आप प्रयास करते भी फेल हो रहे हो तो फिर किसी की सलाह लेकर संकल्प बदल के दूसरी जगह प्रयास करना चाहिए। आपको समय और स्थान के अनुसार बुद्धि लगानी पड़ेगी, राइट। लेकिन मैं आपको याद कराना चाहूंगा भक्तों, कि आप किसी जगह पर असफल हो रहे हो तो निराश मत होना, अपसेट मत होना, दुखी मत होना। क्यों? आप यह सोचो कि भगवान ने आपको इससे भी बड़ा ऊंचा काम के लिए सृजन किया। दुनिया में सब एक से बढ़कर एक काम है, एक से एक बढ़कर जॉब है, एक से एक बढ़कर बिजनेस है, निराश होने की बात ही नहीं है। मैं याद कराना चाहूंगा एपीजे अब्दुल कलाम को, आपने सुना है उसकी स्टोरी। वो जब दक्षिण भारत अपने गांव से निकले थे उत्तराखंड पढ़ने के लिए, उसको आईआईटी, उसको फिर सैनिक बनना था, पढ़ाई में तो उसके पास पैसा नहीं था अब्दुल कलाम के पास। उसकी चचेरी बहन ने अपने गहने बेचकर ट्रेन का टिकट दिया था। अब पढ़िएगा अब्दुल कलाम का हिस्ट्री। और क्या हुआ, जब पैसा लेकर वो आए तो उसने अपनी बहन के कहा कि जब मैं लग जाऊंगा नौकरी पर तो पगार से 13 पैसा में वापस, लेकिन मेरी दिल से इच्छा है कि मैं वो परीक्षा दूं और मैं पास होके आगे बढ़ूं। और वो आए उत्तराखंड में, लेकिन फेल हो गए अब्दुल कलाम, परीक्षा में फेल हो गए। और आज भी कभी आप जाओगे उत्तराखंड, हमारे साथ कई बार लोग ऋषिकेश में आते हैं, ऋषिकेश में लक्ष्मण झूला, वो वहां आज भी स्वामीनंद का आश्रम है, उस टीले पर अब्दुल कलाम खड़े थे लक्ष्मण झूला के पास, और वो इच्छा कर लिए थे कि मैं घर किस मुंह से जाऊं, कोई पैसा नहीं माँ बाप के पास, और बहन के गहने बेच के पैसा लेके पढ़ाई किया, फेल हो गया। अब जीने से क्या फायदा, उसी लक्ष्मण झूला की चट्टान से कूद के गंगा में आत्महत्या करने जा रहे थे, शाम का 5:30 बजे का समय था, और उसी समय एक भारतीय साधु स्वामी निकले वहां से, उसने देखा ये बच्चा है टेंशन में, कुछ गलत करने जा रहा है, उसने पूछा ए क्या कर रहे हो, तो सत्यवादी अब्दुल का, उसने कहा कि क्या करूं जी कर, पैसा नहीं है और परीक्षा देने आया, बहन का गहना बेच दिया हूं, ऐसा जीवन का क्या फायदा, क्या मुंह दिखाऊं। अब देखो है मुसलमान लेकिन एक भारतीय साधु से चर्चा कर, और उस स्वामी ने कहा कि बेटा एक बात सुन लो, तुम फेल हो गए तो क्या हो गया, अरे तुमको भगवान ने इससे भी कोई महान काम के लिए बनाया होगा, तू प्रयास कर और तू रुक जाए आश्रम में, मेरा आश्रम बाजू में है, खाना मेरे यहाँ खाना, रात को आराम करो, और रही बात तेरे गांव जाने की, रिटर्न टिकट पैसा मैं देता हूँ, भारतीय साधु बोल रहा है। अब कलाम रुक गए उस बात की, एक बात दिल में लग गई कि एक बार फेल हो गया तो क्या हो गया, भगवान ने इससे भी ऊंचे काम के लिए मुझे बनाया होगा। और वही अब्दुल कलाम है जो नासा की तानाशाही जहां चल रही है, जहां भारतीयों को कोई पूछता नहीं,
लेकिन वो काम करके दिया परमाणु क्षेत्र में मिसाइल में, मिसाइल मैन की उपाधि जिसको दे दी भारत ने, वो कलाम है। जो असफल रहे थे लेकिन सबसे सफल वो है। इसलिए भक्तों इस तरह की कुछ प्रेरणाएं सुनो, कहीं भी ढीले ढाले का काम ही नहीं है यहाँ पर। कर्म साधना के क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए विश्वास, मेहनत, प्रयास और भगवान की कृपा पर भी भरोसा। ऐसा व्यक्ति होता है, हमने एक बार सुना था, हमारे गौर कृष्ण महाराज सुना रहे थे कि वो दिल्ली में उसकी कथा थी और वो वहां से निकल रहे थे, तो गाड़ी उसको लेने आ रही, वो थोड़ा देर से आया तो वहां पर रोड पर एक चाय की दुकान थी। चाय की दुकान क्या कि टेबल लगे रहते, लोग बैठ के पीते, तो ये भी वहां बैठ गए, चाय नहीं पीना था, लेकिन वो टैक्सी वाला भगत लेने आए तब तक, और वहां पर एक पेपर पड़ा था, न्यूज़पेपर, वो कभी देखते नहीं हमारे गौर कृष्ण महाराज, लेकिन देख लिए। तो देखते ही उसने पेपर खोला, क्योंकि वो भगत लेने आए तब तक, और उसमें लिखा था अब्दुल कलाम का इंटरव्यू उस समय, और वो पढ़ने लगे तो वो खुद सुना रहे थे, मैंने तो नहीं पढ़ा, तो गौर कृष्ण महाराज हमारे पुराने प्रेमी मित्र जो अब नहीं रहे, वो सुना रहे थे कि कुंडल कृष्ण हमने पढ़ा, देखा क्या बात लिखी थी। अब्दुल कलाम को वो इंटरव्यू वाला पूछता है कि आपने शादी क्यों नहीं की, वो भी बढ़िया क्वेश्चन था उसकी हिस्ट्री का। तो व्यक्ति अब्दुल कलाम ने क्या जवाब दिया कि मैं 22-23 साल की उम्र में लेबोरेटरी में गया, फिर 30-40 साल कहां निकल गए मुझे पता ही नहीं, कि जीवन में शादी भी एक करना चाहिए, एक आवश्यकता है, ये भी मुझे पता नहीं रहा। मतलब अपने काम में इतना वो खो गए, इतना एकाग्र, इतना इन्वॉल्व हो गए। अब्दुल कलाम उत्तर क्या देते हैं कि मैंने शादी क्यों नहीं किया, बोले शादी करनी चाहिए, उसके लिए कोई स्त्री होती है और वो भी जीवन में जरूरी है, ऐसा मेरे मन में 30-40 साल तक, जब मैं 55 साल तब तक कोई विचार ही, क्योंकि मैं अपने काम में ही इतना। अब ऐसा व्यक्ति हिस्ट्री बना सकता है। हम लोग तो अभी मंगला में एक माला अंदर हाथ डाले नहीं, पूरा मंदिर देखते रहते, कौन आया कौन गया, राम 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 राम, लाइट कब बंद करोगे, राम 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 राम, इधर मुझे ये देना है, गाड़ी में किसके साथ आई, किसके साथ जाऊं, ऐसे भक्तों से क्या होगा प्रभु। तो कलाम को मैं सलाम करता हूं, जो हमें प्रेरणा देता है ऐसा चरित्र, वास्तव में भारत के लिए नाम कर गए। और ये तो भौतिकता में, अगर आपके पास तो आध्यात्मिक वस्तु है कृष्ण प्रेम भक्ति, कितना आगे बढ़ सकते हैं हम लोग। तो मैं कर्म साधना के सेमिनार का जस्ट ओपनिंग किया हूँ, श्री गणेश किया हूँ, और जो भी मुझे स्मरण में आया आपके सामने रखा हूँ। हमारा पर्पस यही था कि सबको ये 2:41 ये श्लोक याद करना है, इसके तात्पर्य को पढ़ना है, और इससे हमें प्रेरणा मिलती है कि हमारे कर्म में, कर्म हो या साधना जो भी हो, उसमें आप एकाग्रता लाओ और नियमितता लाओ, समय शक्ति पूरा लगाओ, ताकि भगवान भी मजबूर हो जाए आपको सफल बनाने में, और न सफल बनाए तो भी हमें चिंता तो करनी ही नहीं है, कुछ और इससे भी बड़ा काम भगवान सोचे होंगे, ऐसा विश्वास रख के आनंद से भजन करते हुए जीवन जीना है। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। थैंक यू आप सभी भक्तों को। अगली बार से मैं चाहता हूँ पद्मलोचन प्रभु या पार्थ प्रभु जो भी इसमें है उनका नाम फोन नंबर लिस्ट चाहिए हमको। दूसरा, अगले सोमवार को यही टाइम रहेगा 9 से 10, और 9:45 से कीर्तन प्रारंभ होना चाहिए, 9 से 10 में प्रवचन दूंगा और 5-10 मिनट क्वेश्चन आंसर होगा। और सभी भक्त इसको ध्यान से सुने, उसके कुछ पॉइंट लिखे और अपना मुख कमल दिखाते हुए प्रवचन सुनेंगे। ये जो ब्लैक रख के वीडियो ऑफ रख के जो भी सुनते हैं, हमको बिल्कुल पसंद नहीं है ऐसे श्रोता, क्योंकि वो अपना इसको, मतलब इस प्रवचन को सीरियस ले नहीं रहे हैं, और जो बोला जा रहा है उसको मान नहीं रहे, तो वो अपनी अयोग्यता ही बता रहे कि हम इसके अयोग्य है। तो आप में आशा करता हूँ कि अगली बार 1 घंटा आप देना चाहते हो कुछ सीखने समझने के लिए, तो सबसे पहले समर्पण ये है कि आप फॉलो करो, उसमें कुछ समस्या है तो हमको बताओ कि इस कारण हम नहीं कर रहे, और ये कारण का सॉल्यूशन उत्तर दिया जाएगा। तो आप सभी भक्त 1 घंटा सब काम छोड़ के ध्यान से सुनेंगे, लिखेंगे, इसके ऊपर विचार करेंगे, इसके अंदर कुछ प्रश्न बनता है तो लिखकर पूछेंगे, तो इसी से आपकी प्रगति कर्म में अर्थात आपके धंधे में, व्यवहार में भी होगी और साधना में भी होगी, ये मैं आशा करता हूँ। थैंक यू, हरे कृष्णा। मैं 5-7 मिनट दे रहा हूँ, किसी को कोई कमेंट करना है, कोई क्वेश्चन पूछना है,
तो आप अपना माइक ऑन करके, जिसको पूछना है वो हाथ खड़ा करके माइक ऑन करके करेगा, बाकी माइक ऑफ ही रखेंगे। हरे कृष्ण। जो मैं बोला उसमें कोई क्वेश्चन है, इस प्रोग्राम के विषय में कोई क्वेश्चन है, या अभी लास्ट में मैंने जो अनाउंस किया उसमें भी कोई क्वेश्चन है, प्लीज आप पूछिए, और नहीं पूछते हैं तो जो बोलते हैं वो मानिए। पूछना भी नहीं, मानना भी नहीं, मनमाना करना, ऐसा नहीं चलेगा। ओके नो क्वेश्चन प्रभु जी। घनश्याम प्रभु, घनश्याम प्रभु सूरत। हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। घनश्याम प्रभु, हरे कृष्ण, दंडवत प्रणाम प्रभु। हरे आपका आवाज अभी आ रहा है, बोलिए प्रभु जी। हेलो, हाँ प्रभु जी बोलो। प्रभु जी तो आपने जे कर्म करी रिया सी, जे आपने कर्म करी सी, तो आपने जे बहु कर्म मा लगी से तो भक्ति भक्ति भुलाई जाए से, अने जो बहु भक्ति भक्ति मा लगी जाए से तो कर्म भुलाई जाए, એટલે ઇન્વોલ્વ થઈ જાય છે, તો એના માટે આપણે શું કરવું જોઈએ? એના માટે આપણે પહેલું તો ભક્તિના સમયે ભક્તિ કરવી જોઈએ અને કર્મના સમયે કર્મ કરવું જોઈએ। તમે જ્યારે ઓફિસે જાઓ છો કે કોઈ બિઝનેસ કરો છો ત્યારે બિઝનેસમાં ધ્યાન આપો, કારણ કે તમે બિઝનેસના સમયે ભક્તિ કરશો તો તમારો બિઝનેસ સફળ નહીં થાય અને પછી ભક્તિ આગળ કરી નહીં શકો। તો આપણે શું કરવું જોઈએ, બેલેન્સ કરવું જોઈએ કે આપણે મંદિરે જઈએ ત્યારે માળા થતી હોય, કીર્તન થતા હોય તો કીર્તન કરીએ, માળા કરીએ, એમાં ઇન્વોલ્વ થાય, પછી જયારે બિઝનેસ કરવા જાય છે ત્યારે બિઝનેસમાં ધ્યાન દે। પણ બિઝનેસમાં અમુક સમય એવો હોય છે, નોકરીમાં અમુક સમય એવો હોય છે જ્યાં બુદ્ધિ દિમાગ લગાડવાની જરૂરત નથી હોતી, ત્યાં સાથે ભક્તિ ભેળવી શકાય, તો એમાં વાંધો નથી। તો તમારા ઉત્તરમાં એવું છે કે તમે જયારે કર્મ કરો એમાં ભક્તિ ભળી જાય તો વાંધો નથી, પણ ભક્તિ કરો એમાં ધંધો ને કર્મ ભળી જાય તો બહુ મોટો વાંધો છે। એટલે આપણે પ્રેક્ટિસ કરવી પડશે કે આપણે આપણી ભક્તિ ટાઈમે કરીએ। જો આપણે ટાઈમે ભક્તિ નથી કરતા એટલે કર્મ ભળી જાય છે, અને ટાઈમે કર્મ નથી કરતા એટલે ભક્તિ પણ ભળી જાય છે। તો આપણે પહેલેથી ફોકસ રાખીએ કે હું આટલા વાગે ઉઠીશ, આટલી માળા કરીશ, પછી એ સિવાય એક્સ્ટ્રા નામ થાય, એક્સ્ટ્રા માળા થાય ટ્રેનમાં, બસમાં, ગાડીમાં કે બંધાના સમય, એ એક્સ્ટ્રા, પણ પેલા ભક્તિને મહત્વ આપવું પડશે કે હું આટલા વાગે જાગીશ, આટલી માળા કરીશ કે આટલું વાંચીશ, અથવા તો અત્યારે છે આટલી, અથવા રાતે આવીને આટલી કરીશ। તો આ ફિક્સ કરો, અને ધંધામાં પણ ફિક્સ કરો કે આટલી કલાક હું 5 કલાક 8 કલાક જાઉં છું, તેમાં 5 કલાક મારે પૂરો ટાઈમ દેવો પડે, પછી જે 4 કલાક હોય એમાં હું બીજો એડ, આવી રીતે પોતે પોત પોતાનું બેલેન્સ કરશો તો ધીરે ધીરે આ સમસ્યા સોલ્વ થઈ જશે। પણ અત્યારે જે તમે કહો છો એમાં એક ઉત્તર એ છે કે ભક્તિમાં કર્મમાં ભક્તિ ભળી જાય કઈ વાંધો નથી, પણ ભક્તિ કરતા કરતા એ બધું યાદ આવે તો આપણું બધું બગડે છે। ઓકે, તો ફર્સ્ટ તમે સાધના ભક્તિ ફિક્સ કરો, ધંધાનો ટાઈમ બી ફિક્સ કરો, અને પછી એમાં એક્સ્ટ્રા ભલે થોડું ભળી જાય, આવી પ્રેક્ટિસ ચાલુ કરો, કૃષ્ણ બધું સોલ્વ કરશે ધીરે ધીરે। અને પછી આનો પ્રેક્ટિકલ ઉત્તર એ છે કે જયારે તમે પર્સનલ મળો ત્યારે તમારું કામ શું છે અને તમારી ભક્તિનું લેવલ શું છે એ જોશું, તો એ વખતે પરફેક્ટ આન્સર તમને પર્સનલ દેવામાં આવે। અત્યારે હું કોમન આન્સર દઉં છું, તમે શું બિઝનેસ કરો છો, શું ટાઈમે ભક્તિ, મને કઈ જ ખબર નથી, તો તમારી ભક્તિ ને સાધના ને તમારી મનસ્થિતિ ને તમારી પારિવારિક સ્થિતિ જોઈ અને ઉત્તર દેવામાં આવે। જેવી રીતે કોઈ કરોડપતિ નો દીકરો મને આ પ્રશ્ન પૂછે તો હું એને એમ બી કહી શકું કે ધંધો ન થાય તો એ ચાલશે, પણ બધાને ઉત્તર ના દઈ શકું, કેમ, કારણ કે એને જરૂર હોય આને ન હોય। તો આપણે પ્રવચનમાં શું છે, ઘણા બહુ ઊંચા ભક્તો હોય ને એ બધું છોડો અને બધું એવું કહી કે ઘણાનું બગડી જાય છે ભક્તિ જીવન। એટલા માટે બહુ બેલેન્સ થી ભક્તિ એક દિવસ નથી કરવાની, જીવનના અંત સુધી કરવાની, અને જયારે આપણે જ ભક્તો થઈને જયારે વ્યવહાર ન કરીએ તો આના ભક્તો પાછા આપણને એમ પણ કે તમે પરિવાર નો સંભાળ્યો, તમે આમ ન કર્યું, એટલે આ ભક્તો તો ભક્તો છે બધું બોલે, એટલે આપણે આપણું ધ્યાન રાખવાનું છે। ઓકે, તો કોઈની વાતમાં આવીને આપણો ધંધો છોડી દેવો,
ભક્તિ વધારીએ તો કોઈ ભગત ની વાતમાં આવીને ભક્તિ વધારી દઈએ એમ નહીં ચાલે. મર્સિડીઝ એની રીતે હાલે, મારુતિ વેન એની સ્પીડમાં હાલે, અને આપણી પાસે તો લુના છે, લુના નથી સાયકલ છે, તો એ પ્રમાણે હાલે ને. તો આપણને પછી મર્સિડી વાળા પ્રવચન કરીને આપણને મર્સિડી પેલા આપો ભાઈ તો બેસીએ ને, આપણી પાસે તો સાયકલ હોય તો આપણી રીતે ચાલે. તો આપણે બહુ સાવધાનીથી પર્સનલ જયારે આપણે મળશું તો આપણે ક્લિયર ઉત્તર કરી શકીએ. પણ અત્યારે તમે ઇનશોર્ટ એટલું સમજો કે તમે સાધના ભક્તિ ને મહત્વ આપો તો ટાઈમ ફિક્સ કરો, અને ધંધા ટાઈમે ધંધો ફિક્સ કરો. તો ભક્તિ કરી હશે તો ભગવાન ધંધામાં બી તમને હેલ્પફુલ થશે અને કામ ક્લિયર કરાવશે. અને પછી તમારા ધંધાના સમયે ધંધો કર્યો અને તમને મળી રહેતું હશે તમારું ફળ પૈસા, તો તમને ભક્તિ કરવામાં વાંધો પછી નહીં આવે. અને તો બોલો કે ને આપણે ગુજરાતીમાં બાવાના બે બગડે એવું થાય, તો એવું નથી કરવું. એટલે તમે ધ્યાન રાખશો ધીરે ધીરે આપણે થશે. ઓકે, ભગવાન બહુ કરુણાવાન છે, કરશે. પણ અત્યારે જેટલા ભક્તો સાંભળે છે એ પેલા ફિક્સ કરે એનો ટાઈમ માળાનો. પછી માળાનો તમે ફિક્સ કર્યો હોય શકે પારા તમે ફેલ થઈ જાય, પણ અઠવાડિયામાં 3 દિવસ તો એવી રીતે થાય માળા એવું કરવું જોઈએ. તો એવી રીતે પોતપોતાના લેવલથી પોતે પોતાનો ટાઈમ શેડ્યુલ ગોઠવે કે આ ટાઈમે માળા, આ ટાઈમે જપ, આ ટાઈમે હું વાંચન, આ ટાઈમે મારો ધંધો. અને એવું તમે મહિનો બે મહિનો કરો અને પછી એમાં ફેલ જાવ છો તો એમાંથી સુધરો, અને આગળ પાસ થાવ છો તો પછી આગળ વધારો. એવી રીતે આપણે કરવું જોઈએ. હરે કૃષ્ણ, હરે કૃષ્ણ. ખુબ ખુબ ધન્યવાદ પ્રભુજી. તો આપણે તમે આજે બહુ સરસ કર્મ વિશે સમજાવ્યું, તો એ બદલ ખુબ ખુબ ધન્યવાદ. અને પ્રભુજી આપણે હર સોમવારે આ થશે, આવું સત્સંગ હર સોમવારે થશે, અને કેવલ સોમવારે જ નહીં સવારની સાધનામાં બી આપણે બધા આગળ વધશું. તો એક ટાઈમ 11 કે રવિવાર ફિક્સ કરવામાં આવશે, જે રૂબરૂ આવે એ રૂબરે અમે એક સ્થાન ગોતી રહ્યા છે સુરતમાં. અને બીજું કે જે નહીં આવે એ ઓનલાઈન સાથે જપ કરશે. તો આપણે કેવલ સાંજનો સત્સંગ જ ચલાવો એવું નથી, અઠવાડિયામાં એકવાર સવારની સાધના માટે બી ઝૂમનો ઉપયોગ કરશું, અને લાઈવ આવી શકે એ લોકો લાઈવ. અને પ્રભુજીએ પાર્થ પ્રભુએ કીધું ને કે મહિનામાં એક બે વાર આપણે બધા ગમે ને ભેગા બી થશું, પણ જે લોકો સાચા દિલથી સમર્પિત છે ને કરવા માંગે છે એની માટે છે. આમાં કોઈ ઓલું નથી, બંધન નથી, ફોર્સ નથી, કોઈ દીક્ષા શિક્ષા કોઈ કોઈનું કઈ અપેક્ષા નથી. સિમ્પલ ભક્તિ સાધના જે પ્રભુપાદે આપણને આપી છે ચેતન મહાપ્રભુની ઇસ્કોન પરંપરામાં, એ કરવી છે. કોઈ પણ ગ્રુપિંગ વગર, ભેદભાવ વગર, કાંઈ પણ સ્વાર્થ વગર સાધના પ્રેમ ભક્તિમાં આગળ વધીએ અને પોતાના વ્યવહાર વ્યવસાય પણ બેલેન્સ કરી શકીએ, એ માટે એકબીજાને હેલ્પફુલ થાય એ ભાવથી આ કાર્યક્રમ છે. ઓકે, તો એમાં જે વ્યક્તિ મને દેખાશે કે હું જે પહેલા જ મેં પ્રવચન ચાલુ કર્યું સરળ અને સરસ એનું કામ છે, આડું અવળું ઓલું તેલું કરતા હોય એને હરે કૃષ્ણ હરે રામ પછી પણ કરી દેવામાં આવશે. તો આમાં તો સિમ્પલ બધા વૈષ્ણવો પ્રત્યે પ્રેમ, બધા ગુરુઓ પ્રત્યે આદર, અને જે ભક્તો જે કાંઈ પ્રચાર કરે છે બધામાં કોઈનામાં ગુણ પણ હોય કોઈનામાં દોષ પણ હોય, પણ આપણે ગુણ જ જોવાના અને આપણે ગુણ સ્વીકારવાના અને દોષ આ કાને થી આ કાને કાઢી નાખવાના. આવા ભાવથી જેને ભક્તિ જ કરવી છે, મતલબ કોઈ બી ગ્રુપ સંપ્રદાય સંસ્થા નો કોઈ બંધન નથી, કોઈ બી આવી શકે, કોઈ બી સંપ્રદાયનો કોઈ બી હોય, પણ એને સિમ્પલ રહેવું પડશે. તો એ લોકો માટે આપણે આ કાર્યક્રમ કર્યો છે. મારો એવો પર્સનલ હેતુ છે કે આપણે બધા કોઈ પણ છલ કપટ ગ્રુપિંગ ફાલતુ કામ કર્યા વગર એકબીજાની ભક્તિ વધે એ જ કામ કરવું છે. તો એમાં એની માટે આયોજન છે, અને આ બધાનું સ્વાગત છે. પણ જે પોતાના સ્વભાવથી કંઈક આડો કરતા દેખાણા તો એમને દુઃખ નહીં લાગે, એમના મેં રજા લેવી પડશે. હરે કૃષ્ણ. ખૂબ ખૂબ ધન્યવાદ પ્રભુજી. અને આજે હું દર સોમવારે તો બેહીશ, પણ હરેક નવા વ્યક્તિને એક થી બે ભક્તને લાવીશ એ મારી કમેન્ટ આપું છું પ્રભુજી તમને, કે બે વ્યક્તિને હરેક જે ભક્તો આમાં છે એ પોતાનું નામ નંબર અમારે પદ્મલોચન પ્રભુ અથવા પાર્થને આપી દે, એટલે મારી પાસે તમારા બધાના નામ અને ફોન નંબર સ્પેશિયલ હોવા જોશે, કારણ કે મને કઈ પૂછવું હોય, કઈ કેવું હોય, કઈ પ્રોગ્રામ હોય તો હું કહી શકું. ઓકે, અને આપણો આજે આ ઝૂમ જે છે લીધું છે એ ખોયલું છે એ માટે જ તે, અને આનું નામ શ્રી ભક્તિ. મેં બહુ પેલા પ્રોગ્રામો પેલા આપ્યા હતા પણ વચ્ચે બંધ થઈ ગયા હતા, તો આપણે આને ધીરે ધીરે થોડું મોડિફાય કરીને સરસ રીતે ચલાવવું છે કે લોકોને ભક્તિ ભાગવત પ્રેરણા જ્ઞાન મળતું રહે અને આનંદ મળતો રહે.
તો એવા કઈક પ્લાન કરશું, તમારે પાસે કઈ આઈડિયા આવે તો મને આપી શકો છો, આપણે કરશું. તો ઓકે, બહુ સમય થઈ ગયો, આપણે હવે કોઈનો બી ક્વેશ્ચન હોય તો નેક્સ્ટ પ્રોગ્રામમાં લેશું, અને કઈ સલાહ હોય તો પર્સનલ મને ફોન કરી શકે, મળી શકે છે કોઈ પણ વેશનો. ઓકે, તો બધાને ધન્યવાદ, થેન્ક યુ, અને નેક્સ્ટ સોમવારે પાછા મળશું આ ટાઈમે 9 થી 10. હરે કૃષ્ણ. હરે કૃષ્ણ. ખુબ ખુબ ધન્યવાદ પ્રભુજી.